समर इन द सिटी क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? So Summer in the City is my summer, spring, summer collection, and I've worked really hard towards it because it's very fresh, and like you can see the theme is Candylicious. So it's a childish theme, but it's very mature because I've used the colors of the candy. So lots of hot pink, yellow, orange, and lime, basically spelling summer. It's very fresh, and I've just got into the detail of the entire theme. So from the flecks to the macaroons to the chocolates, everything is a bit personalized, and it reflects my collection because it's summer, so I've kept easy clothing, bread stuff, and very bright clothing. So summer here, summer mein colors acche lagte hain. Colors bring out your personality. So that's keeping that in mind. A very easy movement to the eye, a fresh feeling is what I wanted to maintain. And tabhi colors ki wo ronak and wo choice of colors, I've kept it that way. As a designer, I would say fashion is an art. You should dress smart and be glamorous. And can you describe about what you're wearing? So it's like a short organza, misty organza, floral printed flared short dress. It's like the new LSD, which is the new summer dress. And it's summer, so it's very off-shoulder, it's the current trend. So I've just tried to maintain the whole theme in a version which combines all of it and spells my theme, Summer in the City. Any summer tips are more comfortable in summer? So lots of tops, lots of short skirts, a lot of cotton. I've done a lot of cotton in tie and dye, very breathe easy clothing. So stuff which is easy to the eye, 100% pure. And we've got the climate in India which is very humid. So keeping all these facilities in mind, I have kept I've kept the collection very breathe easy. Okay, so what tips? Nowadays, what you're preferring? Sorry? Nowadays, what you're preferring for wearing? So the collection which I've launched, which is tie and dye, the off shoulder, the short dress, lace trousers, collection which is, like I said, very breathe easy. You feel like wearing it, you feel like going out in summer because the collection just invites that to you. So it's a comfortable collection and I endorse it, I wear it, and my clients would love to wear it. Aur summer bhi aa gaya hai to kya tips dena chahenge aap fashion lovers? Fashion tips hai ki aap summer mein kapde breathe easy hone chahiye, jo main 5 baar hi bol chuki hu, but basically kapde jo fresh lage and simple lage aur easy lage, it should not be heavy to the eye. So clothes which are just easy to manage and you can just dress it up with a bag or a shoe, and that's your summer look. What's your personal fashion style statement? My personal fashion style statement is a shirt and a jeans. Thank you. We'll be right back.
बहुत मज़ेदार है, ब्यूटीफुल कलर्स और इतनी खूबसूरत तरीके से उसने प्रेजेंट किया है. और सबसे अच्छी और ख़राब बात यह है कि अलग अलग कैंडीज़ हैं, मन करता है सब कुछ खा लें मीठा. इतना सारा ब्यूटीफुल स्वीट्स डेकोरेट की हुई हैं. तो महिका की यही खूबसूरती है, वो रंगों को बहुत अच्छे से प्रेजेंट करती है और हमेशा उसकी एग्जीबिशन की डेकोरेशन इतनी खूबसूरत होती है दैट आई एक्चुअली लुक फॉरवर्ड टू इट. और इस बार तो मुझे बहुत टेम्पटेशन हुआ है. मैं जब आई थी सोचा था इस बार ज़्यादा शॉपिंग नहीं करनी है, बट बहुत मन ललचा रहा है, काफ़ी कुछ लेने का मन हो रहा है. मेरे ड्रेस के बारे में क्या बताऊँ, आई थिंक गर्मी है तो बहुत ज़्यादा लेयर्स ऑफ कपड़े पहनने का मन नहीं करता है. तो लेस इज़ वेरी इन, तो नेट एंड लेस का कॉम्बिनेशन है. एंड आई थिंक कुछ खास इसके बारे में क्या बोलूँ मैं. आई थिंक दिलीप कुमार ऐसे सीनियर एक्टर हैं जिनके आई थिंक सारी इंडस्ट्री जिनकी फ़ैन है. तो उनकी जब भी तबीयत ख़राब होती है सबकी दुआएं इतनी स्ट्रांगली उनकी तरफ होती हैं कि वो ठीक हो के बाहर आ जाते हैं. और बहुत अच्छा लगता है कि जब अ पर्सन लाइक हिम हुज सिर्फ एक ग्रेट एक्टर नहीं है, बहुत अच्छे इंसान हैं. मैंने उनके साथ जब पहली बार काम किया कर्मा में, तो हम लोग स्क्रैबल खेलते थे साथ में, बहुत मस्ती करते थे. एंड ही इज़ लाइक अ चाइल्ड एट हार्ट जब थे. अभी काफ़ी सालों से ज़्यादा उनकी तबीयत अच्छी नहीं है, तो कभी बहुत पहचानते हैं, प्यार से बात करते हैं, और कभी वो शायद नहीं पहचान पाते. तो आई थिंक ही इज़ गोइंग थ्रू दैट इन हिज एज, बट आई विश हिम गुड हेल्थ, लॉट्स ऑफ लव टू हिम एंड क्विक रिकवरी. थैंक यू. हम अभी काफ़ी फैशन से जुड़ी हुई हैं, तो क्या कहना चाहेंगे फैशन पे, क्या टिप्स देना चाहेंगे आप, समर भी आ गए समर के लिए. देखिए फैशन मुझे लगता है सिर्फ एक फिल्म स्टार के डोमेन से या मॉडल की उससे नहीं जुड़ा हुआ है. हर औरत हर लड़की आजकल अपने आप को एक इंडिविजुअल स्टाइल अपना क्रिएट करना चाहती है. और मैं ये ज़रूर मानती हूँ कि सबको अपनी फेवरेट मॉडल या फेवरेट एक्ट्रेस को देख के कॉपी नहीं करना चाहिए, उनको अपनी तरह से सोचना चाहिए इंडिविजुअलिस्टिक स्टाइल. और वो मैं अक्सर देखती हूँ मेरे घर में, मेरे दोनों बच्चे बिल्कुल अपने इंडिविजुअल स्टाइल फॉलो करते हैं. मैं उनको अगर बोलूँ दिस इज़ इन फैशन वेयर इट, नो मॉम वी हैव आवर ओन स्टाइल स्टेटमेंट. तो दोनों के अपना स्टाइल है. और मुझे लगता है आज के यंगस्टर्स बहुत क्लियर हैं कि उनको क्या सूट करता है, किस में वो कम्फर्टेबल है. And that I think is fashion, जिसको आप confidence के साथ पहन सकें. Thank you. कलेक्शन तो ऑफकोर्स हमेशा से महिका की अमेजिंग होती है, बट मोर देन दैट उनकी जो ये डेकोरेशंस, उनका थीम वो जो सिलेक्ट करते हैं समर विंटर ऑटम, और जिस तरह से उन्होंने एफर्ट किया हुआ है एक एक डिटेलिंग, सो इट्स सो क्रिएटिव. क्लोथ्स ऑफकोर्स शी इज़ अ डिज़ाइनर, तो क्लोथ्स की बात तो होगी, बट मोर देन दैट लुक एट द एम्बियंस. आई एम जस्ट लविंग बीइंग हियर एंड शी इज़ एन अमेजिंग होस्ट. तो यहाँ आके बहुत अच्छा लगता है और उनको सपोर्ट करने में बहुत अच्छा लगता है, बिकॉज शी इज़ समबडी हु वर्क्स रिलेंटलेसली एंड टायरलेसली. और इस बार तो दिस इज़ प्योरली फैशन, लेकिन वो एक कॉज चैरिटी भी करती हैं, सो आई लव सपोर्टिंग हर एंड मोर देन दैट आई एम एंजॉयिंग दिस. ऐसा नहीं लग रहा कि हम एक रूम में आए हैं, एक शॉपिंग एक्सपीरियंस में आए हैं. इट लुक्स लाइक आई एम इन अ कार्निवल. तो बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ. मैं अभी आई हूँ, आई एम गोइंग टू लुक डेफिनेटली अ नाइस. जैसे मैंने नोटिस किया, जैसे महिका ने खुद ने पहना हुआ है, इट्स एन ऑफ शोल्डर थिंग विद अ समरी कलर कॉटन फैब्रिक एंड दैट इज़ मी. आई लव कॉटन, दैट्स माई फेवरेट फैब्रिक एंड देयर इज अ लॉट ऑफ कॉटन एंड प्रिंट्स हियर, सो आई एम श्योर आई लाइक अ कपल ऑफ थिंग्स और मोर देन दैट. नहीं इस वक्त नहीं, नॉट एट दिस टाइम. एवरीथिंग विल हैपन आफ्टर द समर. आई एम गोइंग अवे, बट हाँ, बट आई एम इन टॉक्स एक दो चीज़ों में. आई मीन इस वक्त थिंकिंग अबाउट वन और टू थिंग्स, लेट्स सी हाउ इट टर्न्स आउट.
ये चीज़ मैं तो बिल्कुल किसी से भी नहीं कहूँ, और आप मुझे कैमरा पे कहने बोल रहे हैं, आई नेवर मेक चॉइसेस, आई नेवर, इफ़ आई वेंट टू अ मनीष शो आई वुड डेफिनेटली फाइंड समथिंग दैट आई लव देयर, एंड इफ़ आई हैव कम टू महिका आई लव सो मेनी थिंग्स हियर. कंपैरिजन अच्छी चीज़ नहीं होती. थैंक यू.